एस्कोरिल एलएस खांसी के सिरप के बारे में दोस्तों आज मैं आपको बताऊंगा। जिन व्यक्ति को खांसते खांसते सांस फूलते हैं या फिर छाती में बलगम जकड़ा हुआ रहता है या फिर हर खांसी करते करते जो है बलगम आते हैं, उन व्यक्ति के लिए एस्कोरिल एलएस सिरप बहुत ही ज़्यादा बेस्ट होता है। इसके अंदर लिवोसाल्बुटामॉल एम्प्रोक्सिल डाइहाइड्रोक्लोराइड होता है, जो कि खांसी बलगम जो है पिघलाकर उसको मेल्ट करके बाहर निकाल देते हैं और खांसी में बहुत जल्दी आराम मिलता है। दोस्तों कोई भी सिरप या कोई भी मेडिसिन लेने से पहले एक बार अपने डॉक्टर की सलाह ज़रूर लें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर करें। धन्यवाद।